मेल कैट्स और फीमेल कैट्स की आदतें एक दूसरे से बिल्कुल अलग होती हैं। मेल कैट्स बिल्कुल क्लिंगी बॉयफ्रेंड की तरह होती हैं। आप जहां भी जाएंगे ये आपके पीछे पीछे आ जाएंगी, लेकिन एक्टिंग ऐसी करेंगी जैसे बहुत टफ हो, जबकि अंदर से पूरी सॉफ्ट होती हैं। मेल कैट्स प्रोफेशनल ट्रबल मेकर्स भी होती हैं, गुस्से में चीजों को अपना हक समझकर गिरा देती हैं। अब आते हैं फीमेल कैट्स पर। ये तो फुल सीईओ होती हैं, घर में ऐसे चलती हैं जैसे सब कुछ इन्हीं का हो। आपके बिस्तर पर ऐसे बैठेंगी जैसे कोई तख्त हो और आपको इजाजत देंगी कि हाँ अब आप बैठ सकते हैं। लेकिन एक सीक्रेट है, फीमेल कैट्स प्रिटेंड करती हैं कि उन्हें किसी की जरूरत नहीं, मगर जैसे ही आप उदास हों ये तुरंत इमोशनल सपोर्ट मोड में कहाँ घुसी जा रहे ऐसे हैं। खाती हैं जैसे ये उनकी